children, how are you all? So now we are again together to discuss a new lesson of history, lesson 4, the first cities. Children, this lesson is included in your half yearly and lesson 3 is also included, which I think I have already completed, the first farmers and herders. Okay, children? So 3 will be there in your half yearly as well as this lesson will also be there. Okay, so let's start. The lesson is about the first cities. Now children, what is a city? City matlab ek shahar, ek developed shahar. Lekin hum log is chapter mein sunenge ya janenge ya padhenge ki sabse pehla shahar kahan par hame mila tha. Where did we found? Achha. In the previous chapter, the development of agriculture encouraged people to settle down along river banks. The fertile soil and the abundant supply of water found in the river valleys made these places choice for early farmers. Near about 5,000 years ago, some cities were developed. Why? Because people started to realize that the area which is near the bank of a river, that is Nadi ke tat par. Bank means the edge of the river, you can say. Nadi ke tat par jo zameen hoti hai, that is very fertile and they are very good to fertilize. Aur isiliye farmers ne wahan par fertilization, crop karna start kar diya. वहाँ पे उन लोगों को पानी भी इजीली मिलता था. सबसे पहला सिटी जो हमें मिला, जो आर्कियोलॉजिस्ट्स को मिला, आर्कियोलॉजिस्ट मींस यू कैन प्रीटी रिमेम्बर के जो लोग ज़मीन खोद के अंदर से चीज़ें निकालते हैं, दोज आर आर्कियोलॉजिस्ट. सो जो आर्कियोलॉजिस्ट को मिला वो था हड़प्पन सिविलाइजेशन, जो 5,000 साल पहले इट टुक प्लेस and it started developing in the bank of Indus River. Okay children, so Indus River ek nadi ka naam hai, and as because this city started developing in the bank of this river Indus, so this civilization is also called Indus Valley Civilization. What did I say? Indus Valley Civilization. Tell along with me, Indus Valley Civilization. So Harappan Civilization ka aur ek naam hai Indus Valley Civilization. Why? Because this civilization took place in the bank of the river Indus. Theek hai bachcho? Achha. By around 2600 BC, when it was at peak. Peak means at the top. बिल्कुल topmost level पर होना, बंगाली में जिसको कहते हैं एकदम तुंगे थाका, ठीक है, that is called peak, at the topmost level. In the Balochistan, in the west, Balochistan is in now Pakistan. At that time, it is shifted to Pakistan now. In the west to Yamuna River, in the east. वेस्ट की तरफ से पाकिस्तान बलूचिस्तान से लेकर ईस्ट के यमुना रिवर तक हड़प्पन सिविलाइजेशन फ्लरिश हुआ या फैला, ठीक है. टू द साउथ इट स्ट्रेच टू द गल्फ ऑफ कैम्बे आफ्टर फ्लरिशिंग फॉर मोर देन 1,000 ईयर्स. 1,000 साल तक ये सिविलाइजेशन चला, 1,000 साल तक यह सिविलाइजेशन फ्लरिश हुआ और फिर अचानक ये डिक्लाइन हो गया, मतलब खत्म हो गया, बर्बाद हो गया, बंद हो गया. दैट सिविलाइजेशन वॉज नो मोर. टाइम वेंट बाय एंड पीपल फॉरगॉट अबाउट द हड़प्पन सिटीज. दिन चलते गए, टाइम चला गया और धीरे धीरे लोगों के दिमाग से हड़प्पन सिविलाइजेशन का कंसेप्शन, आइडिया, इमेज सब रिमूव हो गया. देन आफ्टर 4,000 ईयर्स द हड़प्पन सिविलाइजेशन वॉज एक्सीडेंटली रीडिस्कवर्ड. फिर 4,000 साल बीत गए, अचानक
किसी दिन हड़प्पन सिविलाइजेशन का कुछ कोई चीज़ें डिस्कवर हुई, इंजीनियर्स को मिला, एक्सकवेट करके ज़मीन खोद के कुछ मिला। रेलवे लाइन कर रहे थे वो लोग पंजाब में, दे वर कंस्ट्रक्टिंग अ रेलवे लाइन एंड दे डिस्कवर्ड दैट पंजाब एरिया प्रेजेंट नाउ इन पाकिस्तान, वो एरिया नाउ पाकिस्तान में है, लेकिन उस वक्त दे वर ट्राइंग टू क्रिएट अ ट्रैक रेलवे लाइन ओवर देयर। व्हेन दे फाउंड अ रेडी सप्लाई ऑफ ब्यूटीफुल मेड ब्रिक्स इन अ लार्ज माउंड नियर बाय, बहुत ज़्यादा तादाद में, बहुत ज़्यादा अमाउंट में ब्रिक्स मिले। द हाई क्वालिटी ऑफ दीज ब्रिक्स प्रमोटेड आर्कियोलॉजिस्ट टू एक्सकवेट द साइट, और दे वर सो ब्यूटिफुल, सो नाइस कि एक्सकवेटर्स मतलब आर्कियोलॉजिस्ट को बहुत उत्सुकता हुई। तो लेट्स सी वेयर फ्रॉम दीज ब्रिक्स आर कमिंग। सो दे स्टार्टेड एक्सकवेटिंग, दे स्टार्टेड डायग्नोसिंग, दे स्टार्टेड फाइंडिंग आउट वेयर फ्रॉम दीज थिंग्स आर कमिंग, who are the ruiners, why, where from these got their, these thing become the ruins. They found the remains of one city and named it Mohenjo-daro. उन्होंने एक छोटी सी सिटी को खोद खोद के एक स्ट्रक्चर तैयार, मतलब उनको मिला एक सिटी जिसका नाम उन्होंने दिया Mohenjo-daro. Mohenjo-daro का मतलब है माउंड ऑफ डेड, मतलब मरी हुई चीजों का एक स्तूप, अ माउंड बंडल। सून अनदर सिटी ऑलमोस्ट आइडेंटिकल डेवलप्ड एंड दे फाउंड एंड दे गेव द नेम हड़प्पा। एक सिटी उनको मिला जिनका नाम उन्होंने दिया Mohenjo-daro, जिसका मतलब है डेड, मरे हुए चीजों का एक स्तूप, अ बंच और अ बंडल ऑफ डेड थिंग्स। एंड अनदर सिटी दे डिस्कवर्ड दैट वॉज कॉल्ड Harappa. Since then, the archaeologists have discovered more than 1,000 settlements. Or aise aise, they started to discover and they started to excavate. And finally, they found out 1,000 settlements. Okay? That belonging to Harappan civilization. While some of Harappa, like Harappa, Mohenjo-daro, Mehrgarh fall in Pakistan today, others like Dholavira, Lothal, कालीबंगन, रोपार, बनवली, कुछ इंडिया में हैं, दो तीन इस वक्त पाकिस्तान के बॉर्डर के अंदर में हैं। दीज प्लीस प्लेसेज वर डिस्कवर्ड बाय द आर्कियोलॉजिस्ट एट द टाइम ऑफ बिल्डिंग अप रेलवे ट्रैक एंड दे फाउंड आउट दीज सिटीज। नाउ चिल्ड्रन, मेन फीचर्स ऑफ द हड़प्पन सिविलाइजेशन। फर्स्ट मेन फीचर वॉज, इट वॉज अ वेरी सिविलाइज्ड एंड अ वेरी नाइसली कंस्ट्रक्टेड एरिया, बहुत सुंदर से गढ़ा हुआ एक शहर था, बहुत सुंदर था और उसमें कुछ स्पेशलिटीज थी। नाउ व्हाट आर द स्पेशलिटीज दैट वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट सेशन। बाय द टाइम यू गो थ्रू दिस पार्ट आई विल बी बैक विद यू वेरी सून डिस्कसिंग दिस चैप्टर। टिल देन टेक केयर एंड रीड द लेसन नाइसली। ओके चिल्ड्रन, थैंक यू।